कहाँ रहते हो बेटा आप? चंदन पारा पढ़ते कहाँ हो? पटेल उच्चतर माध्यमिक हेमपुर में। अच्छा, हेमपुर में पढ़ते हो? अच्छा, आप सायरन बजाते हो? हाँ, कौन कौन से सायरन बजा लेते हो? एम्बुलेंस पुलिस। एम्बुलेंस और पुलिस का? जिला क्या लगता है तुम्हारा? सीतापुर। यूपी के रहने वाले हो? हाँ, बजाओ सायरन। कौन सा बजाओगे पहले? पुलिस का। बजाओ। और दूसरा कौन सा बजा लेते हो? एम्बुलेंस। बजाओ एम्बुलेंस का।